नमस्कार। घरेलू उपचार में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक आप लोगों के लिए आवश्यक बात है। आप हमारे वीडियो के कमेंट बॉक्स में देखिए, कुछ ऐसे लोग हैं जो अपना प्रचार लिखते हैं और 100% की गारंटी देते हैं। तो दोस्तों, ये सब जो है बहकावे में आप लोग न आवें। वो पैसा आपको फिर वापस नहीं मिलना है और ना आपका काम होने वाला है। अगर हमारे तंत्र मंत्र टोटके से आपको भरपूर फ़ायदे नहीं हो रहे हैं, पैसे तो आपके जेब में हैं, हम तो पैसा नहीं लेते हैं और न पैसा लेना हमारा इरादा है और न विचार है। हमें भी कमेंट में लोग लिखते हैं कि गुरुजी हमारा ये काम कर दीजिए, इतना देंगे उतना देंगे, लेकिन हमें पैसा से मतलब नहीं है। जो चीज़ आपको यहाँ से मैं उठा के दूंगा वही चीज़ मैं आपको वीडियो पर डाल रहा हूँ। लेकिन ये धूर्त लोगों से, चालबाज लोगों से, ठगी करने वालों से बचिए और आप उस कमेंट बॉक्स में जो प्रचार लिख रहे हैं उस पर आप ध्यान न दें। बात उनसे करें कि आप काम हमारा करें, काम हो जाने पर 10 के बजाय आपको हम 15 देंगे। देखिए वो व्यक्ति तैयार होगा, नहीं जी वो तो सब पैसा लूटने की है। तो आप पैसा लूट ना करावें और आप उससे सावधान रहें। तो दोस्तों आइए, आज मैं एक श्वास रोग यानी दम्मा रोग का एकदम आसान और सहज तरीका दे रहा हूँ। दोस्तों, दमा श्वास उसे कहते हैं जो सांसें फूलने लगती है, उसके साथ खांसी भी रहती है। खांसते खांसते आदमी जो है परेशान हो जाता है। ये श्वास जो है बहुत तेज़ चलती है, इसीलिए उसको श्वास रोग भी बोलते हैं, दमा बोलते हैं। आदमी बिल्कुल कमज़ोर हो जाता है। तो एकदम सहज और बिल्कुल आसान है जी। तो आप प्याज लीजिए और प्याज को कूट कर उसको सूंघिए। रस मत निकालिए, उसको सूंघिए, श्वास से खूब खींचिए ताकि उसका गंध अंदर जाए। तो प्याज को कूट कर सूंघने से दम्मे की खांसी बिल्कुल रुक जाती है। तो आप इस क्रिया को दिन में 3 बार 4 बार करें। एक छोटा प्याज ले लीजिए और उसको कूट लीजिए और कूट के किसी प्लेट में रख के उसको खूब खींचिए, सूंघिए ताकि उसका गंध अंदर जाए। आपकी खांसी तत्काल रुक जाएगी। और इसी प्याज को छील के, कूट के रस निकालें और उस रस में थोड़ा सा आप थोड़ा रस निकालें, 3 चम्मच 4 चम्मच, और उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें और मिला के मिक्स कर लें और उसको भी सूंघने से दमा रोग दूर हो जाता है, यानी श्वास रोग भाग जाता है जी। फिर इसको सुनिए, प्याज का रस थोड़ा निकालिए, 2 चम्मच, और थोड़ी सी जो है उसमें शहद मिला के और इसको भी सूंघें। इसको भी लंबा सांस लें जी, सूंघें। तो सूंघने से भी यह जो है श्वास दमा रोग भाग जाता है। दोस्तों, यह तो अति ही उत्तम और अति ही सहज और कारगर है। कहीं आपको दौड़ भाग नहीं करना है। तो फिर एक बार सुन लीजिए, प्याज को कूट कर सूंघने से श्वास रोग की खांसी रुक जाती है, खांसी नहीं आएगी। और उसी प्याज को कूट के थोड़ा रस निकालिए, 2 चम्मच, और उसमें थोड़ा सा 5 ग्राम 6 ग्राम शहद मिलाकर सूंघने से दमा दूर भाग जाता है। तो दोस्तों, ये अति सहज और आसान है। आप इसे करें और दूसरे को भी बतावें। दोस्तों, तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।